हिकअप्स यानी हिचकियां आम तौर पर 2 या 3 मिनट तक रहती है, लेकिन कभी कभार 48 घंटे तक भी रह सकती है। अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, आईएएस बनो और देश को संभालो, लेकिन नहीं। दुनिया का एक ऐसा शख्स जिसको सबसे लंबा हिकअप्स अटैक आया था, इसका नाम है चार्ल्स ओसबोर्न। अरे हाँ भाई हाँ। इन्हें 1922 में हिकअप्स शुरू हुई और 1990 तक लगातार हिकअप्स चलती रही। यानी अगर अंदाजा लगाए तो 68 इयर्स लगातार इन्हें हिचकियां आती रही। इनकी 1922 में हिचकियां शुरू हुई और लगातार 1990 तक चलती रही। इनकी हिचकियां इनकी डेथ से 1 साल पहले रुकी, इसीलिए इनका नाम गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में सबसे ज्यादा हिचकियां लेने वाले इंसान के नाम से शामिल है। हिकअप्स